राहुल सौमित्र, आप देख रहे हैं भारत समाचार। उत्तर प्रदेश में 5 फरवरी से चल रहे डिफेंस एक्सपो का आज समापन हो गया। आज डिफेंस एक्सपो में आम जनता ने हथियारों की प्रदर्शनी देखी। इन 5 दिनों में सेना ने अपने अद्भुत पराक्रम से सभी का मन मोह लिया। आपको पूरे 5 दिन की एक झलकी दिखाते हैं अपनी इस पहली रिपोर्ट में। भपक उठा जवान जब क्रोध की ज्वाला भपकी, कर देगी कमाल चाल ये अपनी अब की। नजर उठाकर देख न दुश्मन, अब खैर नहीं तुम सबकी। सेना के साहस को देखकर रूह भी कांप जाए, खून की रफ्तार तेज हो जाए, शरीर से पसीना निकलने लगे। लेकिन चले जवान जिस राह पटल पर, निगाह टिकी है उन पर सबकी। डरते हैं ना हम किसी से, क्योंकि ये है वीरों की धरती। इन्हें मौत से डर नहीं लगता। दुश्मन कितना भी ताकतवर हो, असंभव को संभव बनाना इनकी आदत में शुमार है। भारतीय सेना के पैरा कमांडो पूरी दुनिया में मशहूर हैं। इनका हौसला देखकर ही दुश्मन थर्राने लगता है। कांप उठती है जमीन जब कमांडो का पैर जमीन पर लगता है। भारतीय सेना के पैरा कमांडो हर कठिन दौर से गुजरते हैं, तभी तो दुनिया इनका लोहा मानती है। सर पर कफन बांधकर घर से निकले, जंग के मैदान में तिरंगा लहराया, दुश्मन के छक्के छुड़ाए और भारत की जीत का तिरंगा फहराया। गुलाबी ठंडक में पश्चिमी हवाओं के आते झोंकों के बीच सैनिकों के करतबों ने जोश भर दिया। सुखोई की ताकत हो या सेना की कदम ताल, टाइगर टोली हो तो जाट रेजिमेंट का हौसला, जाबाज सैनिकों के इस्तकबाल से दुश्मन थर्रा जाता है। कदम कदम पर ताल ताल पर धगधगाती भूमि पर हौसला जवान का, डर गया दुश्मन, थर्रा गया आसमान, जब जवान ने आसमान में भरी उड़ान। नौ फरवरी को दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय के दीक्षा भवन में सेवा योजना कार्यालय में वृहद रोजगार मेले का आयोजन किया गया। इस रोजगार मेले में 63 कंपनियों